सभी दोस्तों को राम राम। यह साइबेरियन देश का डॉग है। यह साइबेरियन का हिस्की ब्रीड का प्रजाति है। इसका बाल घने और लंबे लंबे होते हैं। यह डॉग सभी पाल सकते हैं और इसका हाइट थोड़ा मीडियम होता है और यह देखने में बहुत सुंदर होता है और वो आईडी भी पकड़ते हैं। राम राम।